Hello students. So today we will going to start a new chapter और आज हम पढ़ेंगे चैप्टर आई साउंड. इस चैप्टर में हम आई की साउंड वाले वर्ड्स पढ़ेंगे. तो लेट्स स्टार्ट. आई साउंड. Read aloud. SIT sit. BIT bit. BIN bin. FIN fin. ZIP sip. LIP lip. PIG pig. DIG टिग. नाउ अब हम आई की साउंड वाले कुछ वर्ड्स पढ़ेंगे जिसमें हम साउंड होगी IT. IT इट. तब इसमें लगाएंगे हम BIT बिट. FIT फिट. HIT हिट. KIT किट. LIT लिट. फिर आते हैं IP वाले वर्ड्स. DIP डिप. HIP हिप. LIP लिप. NIP निप. ZIP zip. फिर आता है IG. BIG big. DIG dig. FIG pig. JIG jig. PIG pig. फिर आते हैं ID वाले वर्ड्स. BID bid. DID did. HID head. KID kid. LID lid. IN words. BIN bin. TIN tin. FIN fin. PIN pin. TIN tin. अब हम वर्ड्स पढ़ेंगे जिसमें आएगा ILL. BILL pill. FILL pill. HILL hill. MILL mill. WILL fill. Now match the words with the shadows. तो अब क्या बना हुआ है ये shadows, परछाई. तो आपको देखना है कि ये कौन से वर्ड की परछाई है और उसको हम यहाँ पर मैच कर देंगे. सबसे पहला वर्ड क्या है? बिन. बिन मतलब डस्टबिन जो होता है. तो बिन कहाँ है? यहाँ पर. फिर आता है इंक. अब इंक कहाँ है? इंक की शैडो ढूंढनी है हमें. तो इंक है यहाँ पर. इसमें आ गया काइट. नाउ काइट की शैडो. काइट इज हियर. ये रही काइट. अब हमें ढूंढना है आइस. तो ये आइस मतलब ICE आइस. तो आइस कहाँ है? ऊपर. दिस इज आइस. आइस मेल्ट हो रही है तो ये आइस की शैडो है. तो आपको शैडो से पहचानना है कि ये कौन सा वर्ड है. नाउ फाइंड एंड सर्कल. अब आपके पास जो पिक्चर है आपको बताना है कि वो पिक्चर का नेम क्या है. तो आई वाला साउंड वाले वर्ड्स होंगे. तो ये क्या है? फिश. तो अब हमें फिश को ढूंढना है. तो यहाँ पर है हमारा फिश. अब हमें फिर से आई वाला वर्ड ढूंढना है. तो ये वर्ड है हमारा PIN पिन. फिर हमारा नेक्स्ट वर्ड PIG पिग. अब हमें फिर से आई वाले वर्ड ढूंढने हैं. तो ये बन जाएगा WIG बिग. बिग लगाते हैं ना बालों में. बिग. नेक्स्ट वर्ड. दिस इज अ पाई. I E पाई. तो ऐसे आपको वही वर्ड्स को फाइंड करना है. सर्कल एंड राइट. अब हमें इसमें देखना है कि ये पिक्चर बनी हुई है तो ये कौन सी पिक्चर का वर्ड कंप्लीट करना है. 3 ऑप्शन है. आपको करेक्ट वाला ऑप्शन पता लगाना है. तो हम क्या देखेंगे? दिस इज द नंबर 6. 6 में किसकी साउंड आई? आई की साउंड. तो SIX. SIX 6. व्हाट इज दिस? दिस इज पिन. इसमें आई की साउंड है ना. पिन. PIN पिन. अब ये क्या है? दिस इज B लिखा है. फिर आई साउंड है तो BIN बिन. दिस इज द साउंड ऑफ WIG. तो ये क्या बना है? पिक्चर किसकी है? विग. तो WIG विग.
दिस इज आई जी। फिर ये आता है, फिर से आई साउंड देखेंगे तो जेड आई पी, सिप। एंड दिस इज पी आई ई, पाई। वैसे हमें आई वाले वर्ड्स के जोड़कर इसको कंप्लीट करना। नाउ लेट्स डू राइम, रीड एंड राइम। अब हम राइम पढ़ेंगे जिसमें आई वाला साउंड वर्ड्स होंगे। द मैन हैज अ विग, व्हाट इज इन द विग? A fin and a nip are in the wig. A lid and a pin are in the wig. तो उसने क्या बोला कि there is a man, ये मैन है जोकर, इसने क्या पहनी है? विग। ने पूछा इसकी विग में क्या है? इसकी विग में क्या है? इसकी विग में है एक पिन और एक लिड, जो इसकी विग में है। इसमें आई साउंड आ रही है, विग में आई साउंड है, पिन में आई साउंड है और एलआईडी लिड में आई साउंड। तो ऐसे ही आपको ये राइम याद करनी है अच्छे से एंड एक्सरसाइज कंप्लीट करनी। We will meet in the next video with the next interesting chapter. Till then, bye bye. Take care. Thank you.